टाइम हो रहा है, देखते हैं किचन में मेरी बहन क्या बना रही है। देखते हैं क्या बना रही है। वैसे तो 2 दिन हो गया ब्लॉग थोड़ा सा नहीं डाली हूँ, तो सोची थोड़ा शॉर्ट्स बना के डालती हूँ। तो देखते हैं क्या बना रही है। तो ये बना रही है एक तरफ चाय और यहाँ पे बन रहा है एक तरफ मैगी। अब उसके बाद बनने वाला है, क्या बनने वाला है, अब बनने वाला ब्रेड। ब्रेड को मतलब ऑयल में से लगा के खाने वाले हैं हम लोग, सेक के। चाय और ब्रेड हम लोग का नाश्ता होने वाला है। आप लोग क्या नाश्ता किए हैं कमेंट करके बताइएगा। और आप लोगों के पास ठंडा है कि नहीं है, तुमको तो बोले डालने के लिए। तो चलिए गाइस, मिलते हैं थोड़ी देर बाद आप लोग से।